दोस्तों जॉय नाम का ये कुत्ता एक बार अपने मालिक के साथ मछली पकड़ने जाता है, जहाँ एक बगुला आकर मछली पकड़ने के लिए रखे गए कीड़े को ले जाता है। और जब जॉय अपने मालिक को ये बताने की कोशिश करता है तो उसका मालिक उसको ही डांट देते हैं। जिसके बाद जब एक बार और बगुला कीड़े लेने आता है तो इस बार वो उसे कीड़े नहीं ले जाने देता है और बगुले को खाली हाथ ही जाना पड़ता है। पर तभी जॉय देखता है कि बगुला कीड़े अपने लिए नहीं बल्कि अपने छोटे छोटे बच्चों के लिए लेने आता था, जिसे देखकर वो बगुले को मछली पकड़ने के लिए रखे गए सारे कीड़े दे देता है। पर वो उदास भी हो गया था क्योंकि इसके वजह से उसके मालिक से उसे बहुत सारी डांट सुनने को मिलेगी। पर तभी बगुला ढेर सारी मछलियां लाकर उसे दे देता है, जिसे देखकर जॉय भी खुश हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो को वही लोग लाइक करेंगे जो अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं।